So before we start with the topic of enzymes, I wanted to ask you guys that when the word enzymes come in front of you, what how would you define enzymes, or what would how would you say that? What are they made up of, or what functions do they have? Are they vital for our body or not? How would you describe them? Okay, very good, Muskan. You were saying that they're biological catalysts. Very good. Halja, what about you? As in the meanwhile that Haldra is answering my question, Muskan, can you describe more elaborate what do you mean by a biological catalyst, and how is a normal catalyst different from a biological catalyst, or what other types of catalysts do you know of? Very good. So when we talk about enzymes are basically biological catalysts. Now, why are we calling enzymes biological catalyst? So why are they told to say, why are they said to be biological catalysts? Okay, so Hazra is saying that biological catalyst that accelerates metabolic reactions. Very good, both of you. Now, so first and foremost, let's understand the origin of the word biological catalyst. So enzymes are basically what? Enzymes are proteins. And we've studied the chapter of biological molecules just before this one, and we understood that protein is a type of a biological molecule. Okay. And proteins are synthesized where? They're synthesized inside a cell. We've not completely and elaborately studied the topic of protein synthesis, but we do have an idea that protein synthesis is a process which is taking place in the cells. And it's taking place in the nucleus and in the ribosomes, and basically the entire protein formation and protein folding, all of that we've studied in our previous lectures. So first and foremost, the reason why we're calling them biological catalyst is that they are proteins. ठीक है, so biological का जो word आ रहा है वो किस वजह से आ रहा है? वो इसलिए आ रहा है because एक तो वो हमारे cells synthesize कर रहे हैं, और because protein is a biological molecule, that is why they are known as biological catalyst. Now, as the two of you mentioned, that catalyst is a species, it's a substance which speeds up a chemical reaction. For example, if a reaction was supposedly taking place at 25 units per minute, like वो जो भी रिएक्शन था हमारा वो 25 यूनिट्स पर मिनट पे हो रहा था, यानी 1 मिनट पे उसकी जो स्पीड थी, उसकी जो रेट था वो 25 यूनिट्स था. बट इफ आई एड अ कैटलिस्ट, इट वुड बी स्पीड अप. It would be faster. ठीक है, so if something was taking place at 25 units in a minute, maybe it would be accelerated to 15 units per minute. So वो ही रिएक्शन हो रहा है, रिएक्टेंट्स में कोई फर्क नहीं आ रहा. द रिएक्टेंट्स आर सेम, द प्रोडक्ट्स, द एंड प्रोडक्ट्स आर एब्सोल्यूटली सेम, द एंटायर प्रोसेस इज सेम. What is the difference? The difference is just that the time taken to complete that reaction is reduced. For example, मैं अगर drive कर रही हूँ और मुझे अपने घर से अपने university या अपने college जाना है, so अगर मैं उसको 40 किलोमीटर्स पर आवर की स्पीड पर अपनी गाड़ी चला रही हूँ, तो मुझे आधा घंटा लग रहा है अपनी जगह पे पहुंचने के लिए. बट इफ आई एक्सेलरेट माई कार एंड इंस्टेड ऑफ 40 किलोमीटर्स पर आवर आई ड्राइव एट अ स्पीड ऑफ 60 किलोमीटर्स पर आवर, वो जो मेरा आधे घंटे का रास्ता था, इट वुड बी शॉर्टेड टू अ मे बी 20 मिनट्स लॉन्ग ड्राइव. ठीक है, सो मेरा 10 मिनट्स सेव हो रहे हैं, मैं 10 मिनट्स ज्यादा जल्दी वही काम कंप्लीट करी हूँ. मेरी यूनिवर्सिटी मेरे घर से करीब नहीं हुई है, वो रास्ता कम नहीं हुआ है, ना ही मैंने कोई दूसरा रास्ता लिया. आई हैव ओनली चेंज माई स्पीड. सो अ कैटलिस्ट, व्हाट अ कैटलिस्ट डज इज दैट इट स्पीड्स अप योर रिएक्शन विदाउट इट्स सेल्फ बीइंग चेंज्ड एट द एंड ऑफ द रिएक्शन. वो जैसा स्टार्ट ऑफ द रिएक्शन होता है वो बिल्कुल वैसा ही एंड ऑफ द रिएक्शन में होता है, उसी क्वांटिटी में होता है. नाउ द क्वेश्चन अराइजेस कि जो गाड़ी में तो हमारे पास एक्सेलरेटर होते हैं, जैसे हम अपनी स्पीड कम या ज्यादा कर सकते हैं, बट व्हाट एग्जैक्टली इज अ कैटलिस्ट और एन एंजाइम डूइंग फॉर द रिएक्शन टू स्पीड अप, राइट? सो बेसिकली देयर इज समथिंग वी ऑल नो एज एक्टिवेशन एनर्जी, एंड दिस इज समथिंग दैट वी स्टडी इन ग्रेट डिटेल इन आवर chemistry classes. And activation energy is what? Activation energy is the minimum amount of energy required to initiate a reaction, a chemical reaction.
लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, आप में से कोई अगर किसी हिली एरिया में गया है या माउंटेन के जो रीजन होते हैं आप कंट्री में वहां गया है, तो आपने नोटिस किया होगा कि जब हम लोग ऊपर की तरफ हमारी गाड़ी व्हेन इट इज गोइंग अपवर्ड्स हमें ज्यादा एक्सिलरेट करना पड़ता है. क्यों एक्सिलरेट करना पड़ता है? क्योंकि जब हम ऊपर हमारी गाड़ी एक हिल पे, या फॉर एग्जाम्पल अगर आप नॉर्मल लाइफ में एक स्पीड ब्रेकर की एग्जाम्पल ले लो, ये आपका स्पीड ब्रेकर है, ये आपकी एक नॉर्मल रोड चल रही है और ये आपका स्पीड ब्रेकर आ गया, तो स्पीड ब्रेकर पे अगर आप मिनिमम कर दोगे ना अपनी स्पीड, यानी आप 5 किलोमीटर पर आवर या 10 किलोमीटर पर आवर करोगे, आपकी गाड़ी ऊपर नहीं जा पाएगी. व्हाई? बिकॉज आपको थोड़ी सी रेस, थोड़ी सी एक्सेलरेशन, थोड़ी सी स्पीड देनी पड़ेगी ताकि वो इस ऑब्स्टिकल को ओवरकम कर सके. जब तक आप वो रेस नहीं दोगे, आप एक्सेलरेट नहीं करोगे अपनी गाड़ी को, आप स्पीड ब्रेकर के ऊपर से नहीं जा सकते. क्यों? क्या हमारी गाड़ी नहीं चल रही? नहीं, हमारी गाड़ी ऑन है, बट उस कि कहते हैं उस ऑब्स्टिकल को अबूर करने के लिए, उस ऑब्स्टिकल को क्रॉस करने के लिए वी नीड अ सर्टेन स्पीड, वी नीड अ सर्टेन पावर, वी नीड अ सर्टेन एनर्जी. जब तक वो नहीं होगा, हम उस अपनी गाड़ी को ब्रेकर के ऊपर से चढ़ाकर नीचे नहीं ला सकते. दैट इज योर मिनिमम स्पीड व्हिच इज रिक्वायर्ड. सब्सिक्वेंटली जब हमें कोई केमिकल रिएक्शन कराना होता है, वी नीड अ मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी इन आवर पार्टिकल्स. हम जब कल बात कर रहे थे एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन ऑफ सब्सटेंसेस की, तो हम क्या कह रहे थे कि हमारे पास अगर ये वाटर है और मैं वाटर को हीट दे रही हूँ, तो इसके अंदर मेरे पास बहुत सारे वाटर मॉलिक्यूल्स होंगे, राइट? तो होता क्या है, वो वाटर मॉलिक्यूल्स इस हीट को एब्जॉर्ब करते हैं एंड दैट हीट इज कन्वर्टेड इनटू द काइनेटिक एनर्जी. काइनेटिक एनर्जी की वजह से आपकी जो वाइब्रेशंस हैं वो इंक्रीज कर जाती हैं, राइट? और जब आपकी वाइब्रेशंस इंक्रीज कर जाती हैं, तो आप क्या करते हो, आप जब वाइब्रेट करो तो आप हिल रहे होते हो. तो जब आप हिल रहे होते हो, सो देर आर ग्रेटर चांसेस दैट यू विल बाउंस इनटू ईच अदर, यू विल कोलाइड इनटू ईच अदर. तो किसी भी केमिकल रिएक्शन के होने के लिए हमारे पास इफेक्टिव कोलिजन्स होना जरूरी है. एक तो हमारे पास होती है कोलिजन्स, क्या आप एक दूसरे में टकरा रहे हो. एक हमारे पास क्या होता है, इफेक्टिव कोलिजन्स. देर इज अ स्लाइट डिफरेंस बिटवीन देम एंड लेट मी यूज अ मोर अप्रोप्रिएट टर्मिनोलॉजी. एक होती है हमारे पास फ्रीक्वेंसी ऑफ कोलिजन्स, एक हमारे पास होती है फ्रीक्वेंसी ऑफ इफेक्टिव कोलिजन्स. हमारे पास अगर हमारे जो मॉलिक्यूल्स हैं, जो पार्टिकल्स हैं, जो आपस में जिनको इंटरैक्ट करना है, जिनको कोलाइड करना है और एक केमिकल रिएक्शन परफॉर्म करना है, फॉर एग्जाम्पल ये मेरा रिएक्टेंट ए है, ये मेरा रिएक्टेंट बी है और इनको प्रोडक्ट सी बनाना है. ए एंड बी हैव टू कोलाइड इन टू ईच अदर एंड हैव एंड यू नो मेक आवर प्रोडक्ट सी. नाउ अब मेरे ए और बी कोलाइड करें, कोलाइड करें, कोलाइड करें, बट मेरा रिएक्शन कंप्लीट नहीं हो रहा, मेरा प्रोडक्ट फॉर्म नहीं हो रहा. ए बिल्कुल वैसे का वैसा है, बी बिल्कुल वैसे का वैसा है. इट्स नॉट लाइक आई एम नॉट मेकिंग श्योर दैट माई रिएक्टेंट्स आरंट कोलाइडिंग. यस दे आर कोलाइडिंग, बट दोज कोलिजन्स आर नॉट इफेक्टिव इनफ फॉर वॉट, फॉर द रिएक्शन टू बी कम्प्लीटेड और फॉर द प्रोडक्ट टू बी फॉर्म. हमारे पास कोलाइड कर रहे हैं लेकिन कोई प्रोडक्ट नहीं बन रही, उससे कोई फायदा नहीं होगा. बट हमारे पास वही कोलिजन्स जब इफेक्टिव हो जाएंगी, तो हमारे पास क्या होगा, हमारा रिएक्शन कैरी फॉरवर्ड हो सकता है, हमारा प्रोडक्ट बन सकता है. सो कोलिजन्स ऑफ द रिएक्टेंट्स हैव टू बी व्हाट, दे हैव टू बी इफेक्टिव फॉर द केमिकल रिएक्शन टू बी कंप्लीटेड. एंड वेन कैन अ केमिकल रिएक्शन बी कम्प्लीटेड, जब वो केमिकल रिएक्शन स्टार्ट होगा, इनिशिएट होगा, राइट? और उसके लिए हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए एक्टिवेशन एनर्जी. इट्स लाइक आपको गाड़ी स्टार्ट करने के लिए उसको इग्निशन देना पड़ता है, आपको अपनी चाबी घुमानी पड़ती है, स्पीड देनी पड़ती है, फिर ही आपकी गाड़ी स्टार्ट होती है. आप चाबी ना लगाओ और आप बस बैठ के एक्सेलरेटर पे पैर मारते रहो या आप स्टेयरिंग को घुमाते रहो, आपकी गाड़ी नहीं स्टार्ट होगी कब तक, वंस यू अंटिल एंड अनलेस यू डोंट पुट द कीज इनसाइड इट, राइट? सो दैट इज योर एक्टिवेशन एनर्जी. व्हाट हैपेंस इज जब तक एक्टिवेशन एनर्जी रीच नहीं होती, हमारा केमिकल रिएक्शन स्टार्ट ही नहीं होता. केमिकल रिएक्शन स्टार्ट नहीं होगा तो प्रोसीड नहीं होगा, प्रोसीड नहीं होगा तो हमारे पास फाइनल प्रोडक्ट नहीं बनेगा. सो फॉर एनी केमिकल रिएक्शन टू स्टार्ट वी नीड एक्टिवेशन एनर्जी. अब हमारे पास हर प्रोसेस की, हर रिएक्शन की अपनी जाती एक एक्टिवेशन एनर्जी होती है. व्हेन वी इंट्रोड्यूस एनी कैटलिस्ट और बायोलॉजिकल रियल में अगर हम एक एंजाइम को ऐड कर देते हैं, तो होता क्या है कि अगर एक रिएक्शन की एक्टिवेशन एनर्जी फॉर एग्जाम्पल 800 जूल्स थी, ठीक
ठीक है, अगर उसका ऐसा हमारे पास एनर्जी डायग्राम बन रहा था, फॉर एग्जाम्पल लेट मी ड्रॉ एन एनर्जी कर्व, ये हमारे पास रिएक्टेंट्स हैं, ये हमारे पास हमारे प्रोडक्ट्स हैं, एंड व्हेन वी आर गोइंग फ्रॉम आवर रिएक्टेंट्स टू आवर प्रोडक्ट्स, वी वुड बी गोइंग फ्रॉम व्हाट, ये हमारे पास प्रोसेस है. तो हमारे पास जो ये रिच है, ये हमारे पास क्या है, दिस इज आवर एक्टिवेशन एनर्जी. बट यही अगर मैं एक एंजाइम को ऐड कर दूं, ठीक है, इसी एंजाइम को मैं ऐड कर दूं, तो मेरे पास जो ये प्रोसेस है, एक सेकेंड, जो मेरा ये प्रोसेस है, मेरे रिएक्टेंट सेम है, मेरे प्रोडक्ट सेम है, लेकिन फर्क किस चीज में आ गया. पहले मेरी एक्टिवेशन एनर्जी ये थी, अब मेरी एक्टिवेशन एनर्जी क्या है, अब मेरी एक्टिवेशन एनर्जी ये है. सो इस अमाउंट से मेरी एक्टिवेशन एनर्जी में डिक्रीज आया है, तो ऑब्वियसली मुझे कम एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ी है, और इसकी वजह से मेरा रिएक्शन जो है वो जल्दी हो रहा है. दैट इज व्हाट अ कैटलिस्ट और एन एंजाइम डस, दैट इट गिव्स यू एन ऑल्टरनेट पाथवे. ओरिजिनल पाथवे क्या था, ओरिजिनल पाथवे ये था जो हमने पहले बनाया. बट एंजाइम क्या करती है, एंजाइम या कोई भी कैटलिस्ट विल लोअर द एक्टिवेशन एनर्जी ऑफ अ प्रोसेस बाय प्रोवाइडिंग एन ऑल्टरनेट पाथवे, और वो ऑल्टरनेट पाथवे क्या है, वो ये वाला पाथवे है. तो दिस इज व्हाट इज हैपनिंग, दैट एंजाइम्स लोअर द एक्टिवेशन एनर्जी रिक्वायर्ड फॉर द केमिकल रिएक्शन बाय प्रोवाइडिंग व्हाट, बाय प्रोवाइडिंग एन ऑल्टरनेट पाथवे. हम बात करेंगे कि वो किस तरह से एक्टिवेशन एनर्जी को लोअर करता है और किस तरह से वो ऑल्टरनेट पाथवे कहते हैं प्रोवाइड करता है. वी विल कम टू दैट इन जस्ट अ बिट. Now, one thing that we've understood so far is that enzymes are what? They're biological catalyst. ठीक है? Now, the second thing, all enzymes are globular proteins having a tertiary structure. Before I proceed, I want you guys to recall कि हमारे पास globular proteins क्या होते थे, उनकी क्या characteristics होती थी. How would you define a globular protein? Amhadra, would you like to give a try to this? How would you describe globular proteins? आज जो क्वार्टरनरी स्ट्रक्चर इज बेसिकली लेवल ऑफ प्रोटीन फोल्डिंग, राइट? हमारे पास क्वार्टरनरी स्ट्रक्चर को डिटरमाइन कौन सी चीज करती है, क्वार्टरनरी स्ट्रक्चर को डिटरमाइन ये चीज करती है कि कितनी पॉलीपेप्टाइड चेन्स है. अगर हमारे पास टू और मोर देन टू पॉलीपेप्टाइड चेन्स है मेकिंग अप अ प्रोटीन, तब हमारे पास क्वार्टरनरी स्ट्रक्चर फॉर्म होगा. दैट इज डिपेंडिंग ऑन द नंबर ऑफ पॉलीपेप्टाइड चेन्स, राइट? ग्लोबुलर प्रोटीन इज बेसिकली द टाइप ऑफ प्रोटीन ऑन द बेसिस ऑफ देयर सॉल्युबिलिटी एंड देयर स्ट्रक्चर. ओके, सो यू आर सीइंग कर्ल इनटू अ स्फेरिकल शेप विद देयर हाइड्रोफोबिक रीजन्स पॉइंटिंग इनटू द सेंटर. यस, सो डज दैट मीन देयर इज सॉल्युबल और देयर इनसॉल्युबल इन एक्वस मीडियम? वेरी गुड, सो देयर सॉल्युबल. सो बेसिकली ग्लोबुलर प्रोटीन्स आर दोज व्हिच आर स्फेरिकल इन शेप, व्हिच आर सॉल्युबल, ठीक है. एंड एक और कैरेक्टरिस्टिक ये होती है दैट दे आर सेंसिटिव टू पीएच एंड टेम्परेचर चेंजेस. नाउ देयर इज दिस टर्म रिटन ओवर हियर, ऑल एंजाइम्स आर ग्लोबुलर प्रोटीन्स, यानी कि ये चीज एस्टैब्लिश हो गई कि कोई भी चीज अगर एंजाइम है तो एक तो वो ग्लोबुलर प्रोटीन होगी. इट कैन नॉट बी अ फाइबरस प्रोटीन, इट विल बी अ ग्लोबुलर प्रोटीन, अ सॉल्युबल प्रोटीन विद अ स्फेरिकल स्ट्रक्चर. ओके, देन इट गोज ऑन टू से दैट इट हैज अ टर्शियरी स्ट्रक्चर. All enzymes are globular, and all enzymes would at least definitely be having a tertiary structure. Quaternary structure वो जरूरी नहीं है, लेकिन tertiary structure सबका होगा. Why is it so? It is because हमारे पास, if you could recall, जब हम tertiary structure की level of folding की बात करते हैं, तो हम कहते हैं that tertiary structure is a regular 3D folding. और आप इसको किस तरह से याद रखो कि एट टर्शरी स्ट्रक्चर आपका जो प्रोटीन फोल्डिंग का स्ट्रक्चर है, या आपका जो प्रोटीन फोल्ड होके जिस तरह का वो क्या कहते हैं स्ट्रक्चर अपनाता है, वो क्या होता है, वो 3D होता है. नाउ टर्शरी इज व्हाट, इट इज अ 3D स्ट्रक्चर, ठीक है. तो हमारे पास टर्शरी क्या होता है, टर्शरी इज योर थर्ड लेवल, राइट? थर्ड लेवल ऑफ प्रोटीन फोल्डिंग इज योर टर्शरी स्ट्रक्चर. एंड थर्ड लेवल ऑफ प्रोटीन फोल्डिंग पर आपका जो प्रोटीन होता है वो क्या बन जाता है, उसकी एक 3D शेप हो जाती है. दैट इज हाउ यू वुड रिमेम्बर थर्ड लेवल ऑफ फोल्डिंग
एंड वेन इट फॉल्स फॉर द थर्ड टाइम इट गिव्स यू वर्ड, इट गिव्स यू अ 3D शेप. नाउ मैं आपको इसको प्रैक्टिकली एक्सप्लेन भी कर सकती हूँ ताकि आप लोगों को ये चीज याद रहे. जस्ट गिव मी अ सेकेंड, आई ओपन माई वीडियो एंड आई विल एक्सप्लेन. सो हियर इज अ पेपर, ठीक है, मैं अपना ब्लर भी माइनस कर लेती हूँ. ओके, सो वी हैव अ पेपर ओवर हियर. इमेजिन कि ये आपकी पॉलीपेप्टाइड चेन है, ठीक है. ये पॉलीपेप्टाइड चेन जब भी ऑर्गेनाइज हो जाती है तो हमारे पास जो ये कहते हैं सीक्वेंस ऑफ पॉलीपेप्टाइड चेन है वो हमारा फर्स्ट प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है. तो इमेजिन दिस इज योर प्राइमरी स्ट्रक्चर, योर पॉलीपेप्टाइड चेन, ठीक है. मैं इसको पहली दफा फोल्ड, अब मैं इस चेन को आई एम फोल्डिंग, ठीक है. पहले मेरी एक स्ट्रेट चेन ऑफ पॉलीपेप्टाइड थी, दिस वॉज माई स्ट्रेट चेन ऑफ पॉलीपेप्टाइड, जो मेरा प्राइमरी स्ट्रक्चर था. मैंने उस चेन को फोल्ड किया. अभी जो मैंने अपनी पॉलीपेप्टाइड चेन को फोल्ड किया है, अपने सीक्वेंस ऑफ अमीनो एसिड को, अपने प्राइमरी स्ट्रक्चर को फोल्ड किया है, तो ये मेरी कौन सी लेवल ऑफ प्रोटीन फोल्डिंग होगी? व्हाट वुड यू गाइस सजेस्ट? व्हाट स्ट्रक्चर एम आई मेकिंग? इज इट अ सेकेंडरी स्ट्रक्चर? वेरी गुड मुस्कान. सो दिस इज योर सेकेंडरी स्ट्रक्चर. नाउ इफ आई फोल्ड दिस सेकेंडरी स्ट्रक्चर, दिस इज व्हाट, दिस इज माय टर्शियरी स्ट्रक्चर. Now, if you could notice, when you're folding it like this, हमारे पास एक 3D appearance बन रहा है, एक थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर बन रहा है, एक मोटा सा स्ट्रक्चर बन रहा है जिसके हम सिक्स एंड्स को हाईलाइट कर सकते हैं. Now, let's do this again. We have a primary structure. Primary structure is two-sided, ठीक है. हमारे पास ये 2D structure है, okay? Then you fold it into a secondary structure. ये भी हमें एक 3D appearance नहीं दे रहा है. It's giving us a flat appearance. But when I'm folding my secondary structure into a tertiary structure, I can clearly see कि मेरे पास एक 3D 3D fold बन रहा है या 3D shape बन रही है. Can you guys understand it from the paper analogy that how the 3D structure, how our tertiary structure is actually a 3D structure? Is it clear? Is it understandable? Very good. Okay. So, इस तरह से याद कर लिया तो आपको अगर ये पेपर वाली एग्जाम्पल से याद रह जाती है ये चीज कि आपके टर्शरी स्ट्रक्चर पे यानी आपके थर्ड डिग्री ऑफ फोल्डिंग पे 3D स्ट्रक्चर बन रहे, आप ऐसे याद कर लो, या फिर आप ऐसे याद कर लो कि थर्ड लेवल ऑफ फोल्डिंग इक्वल्स टू 3D शेप, ठीक है. अच्छा, ये तो हमने कैसे याद करना है ये हमने अंडरस्टैंड कर लिया. नाउ ऑल एंजाइम्स वुड हैव अ टर्शरी स्ट्रक्चर. कैन एनी ऑफ यू सजेस्ट कि टर्शरी स्ट्रक्चर तो 3D शेप होगा, यानी हर एंजाइम का एक 3D शेप होना कंपल्सरी है. कैन एनी वन ऑफ यू सजेस्ट कि व्हाई इज इट कंपल्सरी फॉर एन एंजाइम टू हैव अ 3D शेप? वो 2D शेप में क्यों नहीं सर्वाइव कर सकती? उसका काम तो कैटालिसिस करना है, हमारे प्रोसेसेस कैरी आउट करना है. उसका 3D शेप हो या 2D शेप हो उससे क्या फर्क पड़ता है? एनी सजेशंस अबाउट इट मुस्कान और हाजरा? एनीथिंग? It's specific. Okay, you're very close, Hajra. What is the reason why an enzyme is specific? What gives enzyme its specificity? What confers for the specificity of an enzyme? Complementary shape. Okay, so the complementary shape is because of what? Because of the active site, right? So हमारे पास जो active site होती है, it has to be a ridge, ठीक है? वो हमारे पास फ्लैट सर्फेस नहीं हो सकती. फ्लैट सर्फेस है तो उससे कोई चीज आकर बाइंड तो नहीं कर सकती, करेक्ट? फॉर एग्जाम्पल, लेट मी शो यू अ फ्लैट सर्फेस. मेरे पास अगर ये फ्लैट सर्फेस है या मेरे पास ये फ्लैट सर्फेस है, करेक्ट, आई हैव अ फ्लैट सर्फेस, इसके ऊपर मैं कोई चीज आके रखूं तो वो उसके ऊपर मैं रख सकती हूँ, उसमें आकर लॉक नहीं हो सकती, या वो उसमें आकर बाइंड नहीं हो सकती, या उससे आकर अटैच नहीं हो सकती. बट इफ Now look at this. There is a ridge over here. There is a bend. Imagine that this is your enzyme, and ये जो इसका bend अगर आप लोग observe कर सकते हो, ये उसकी active site है. इस active site के अंदर मेरा अगर ये substrate molecule है, तो ये आकर इसमें attach कर सकता है, correct? ये इसमें attach कर रहा है, इससे bind कर रहा है. Now ये जो चीज है, ये चीज ये हमारे पास कब होगी? जब हमारे पास 3D सरफेस होगी, जब हमारे पास 3D ओरिएंटेशन होगी, 3D अरेंजमेंट होगी. फ्लैट सरफेस इज ऑलवेज गोना गिव यू अ फ्लैट अपीयरेंस, उस पे कोई चीज आकर बाइंड नहीं कर सकती. सो ऑल द एंजाइम्स, बिकॉज ऑल एंजाइम्स हैव एक्टिव साइट्स, ठीक है, इस वजह से हमारे पास डेफिनेटली टर्शरी स्ट्रक्चर होगा. क्योंकि जब तक हमारे पास 3D शेप नहीं होगी, हमारा टर्शरी स्ट्रक्चर या थर्ड लेवल ऑफ फोल्डिंग नहीं होगी, हमारी एक्टिव साइट बन ही नहीं सकती है. क्यों? क्योंकि
क्योंकि 2D लेवल तक या सेकेंडरी स्ट्रक्चर तक हमारी एक फ्लैट सी शेप होगी। 3D लेवल पर या टर्शरी लेवल पर हमारे पास एक 3D स्ट्रक्चर बनेगा जिसमें हमारे पास इंस्टेड ऑफ अ फ्लैट सर्फेस वी वुड हैव समथिंग लाइक दिस और समथिंग लाइक दिस। हमारे पास एक डिप्रेशन के लिए, एक रिज के लिए हमें एक 3D शेप चाहिए, ठीक है। सो हर एंजाइम वुड बी ग्लोबुलर। वाई? बिकॉज हमारे पास एंजाइम्स कहाँ प्रोड्यूस हो रही है, हमारे पास एंजाइम्स प्रोड्यूस हो रही है हमारे सेल में। सेल में हमारे पास मेजरली क्या है, मीडियम क्या है, हमारे पास एक फ्लूइड मीडियम है जो कि साइटोप्लाज्म है। और हमने कल ही पढ़ा था कि हमारे पास 70% या शायद 90%, वो आपके बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स के नोट्स में लिखा हुआ है, हमारे पास जो मेजोरिटी कॉन्टेंट ऑफ अ सेल है या जो सेल का मास है वो क्या है, वो वाटर है। तो जब एंजाइम हमारी प्रोड्यूस हो रही है कहाँ पर, सेल के अंदर, जो जिसके अंदर क्या है, साइटोप्लाज्म है, तो दे हैव टू बी सॉल्यूबल इन एक्वस मीडियम। इस वजह से ऑल एंजाइम्स आर ग्लोबुलर, एंड बिकॉज ऑल एंजाइम्स हैव एन एक्टिव साइट दे वुड हैव अ 3D शेप, एंड देयरफॉर ऑल एंजाइम्स वुड हैव अ टर्शियरी स्ट्रक्चर व्हिच इज द थर्ड लेवल ऑफ प्रोटीन फोल्डिंग। नाउ द क्वेश्चन अराइजेस कि अच्छा ये तो हमने अंडरस्टैंड कर लिया कि सारी एंजाइम्स के टर्शियरी स्ट्रक्चर्स होते हैं, बट इज इट पॉसिबल कि टर्शियरी स्ट्रक्चर के बाद वो एक ऑर्डिनरी स्ट्रक्चर बना सके? सो एज आई जस्ट मेंशनड अपॉन हाजराज कि कहते हैं ना, भाजरा ने मुझे बोला था कि ग्लोबुलर प्रोटीन का मतलब होता है कोऑर्डिनरी स्ट्रक्चर। सो कोऑर्डिनरी स्ट्रक्चर के लिए मैंने कहा था कि कोऑर्डिनरी स्ट्रक्चर के लिए सिर्फ एक चीज या एक रीजन हमें चाहिए होता है, वो ये कि जो भी प्रोटीन है उसमें टू और मोर देन टू पॉलीपेप्टाइड चेन्स हो। तो अगर तो कोई भी प्रोटीन ऐसा है जिसमें एक से ज्यादा यानी दो या दो से ज्यादा पॉलीपेप्टाइड चेन्स है तो क्वार्टरनरी स्ट्रक्चर बनेगा। यू एटलीस्ट नीड टू पॉलीपेप्टाइड चेन्स टू फॉर्म अ क्वार्टरनरी स्ट्रक्चर। तो अगर कोई ऐसी एंजाइम है जिसमें हमारे पास दो या दो से ज्यादा पॉलीपेप्टाइड चेन्स है विच आर फॉर्मिंग द स्ट्रक्चर ऑफ दैट एंजाइम, देन येस इट कैन हैव अ क्वार्टरनरी स्ट्रक्चर। बट ये कंपल्सरी है, ये ऑप्शनल होता है इन द केस कि हमारे पास एंजाइम जो है वो एक से ज्यादा प्रोटीन पॉलीपेप्टाइड चेन से बनी हो। इज इट क्लियर सो फार? एनी क्वेश्चंस अबाउट एनीथिंग दैट यू स्टडीड? ओके। ऑलमोस्ट ऑल मेटाबॉलिक रिएक्शंस व्हिच टेक प्लेस इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स आर कैटलाइज्ड बाय एंजाइम्स, एंड देयरफॉर एंजाइम्स आर एसेंशियल फॉर लाइफ। दिस इज प्रीटी सिंपल टू अंडरस्टैंड। मेटाबॉलिज्म क्या है? मेटाबॉलिज्म हमारी बॉडी में होने वाले जितने भी केमिकल प्रोसेसेस हैं, जितने भी केमिकल रिएक्शंस हैं, उनको कलेक्टिवली क्या बुलाया जाता है, उनको कलेक्टिवली हम मेटाबॉलिज्म कहते हैं। सम ऑफ ऑल केमिकल रिएक्शंस गोइंग ऑन इन अ बॉडी इज योर मेटाबॉलिज्म, ठीक है। अब हमारे पास मेटाबॉलिज्म दो तरह का होता है, एनाबॉलिक एंड कैटाबॉलिक। एनाबॉलिक में क्या होता है? सिंथेसिस ऑफ लार्जर कॉम्पाउंड्स। फ्रॉम स्मॉलर कॉम्पाउंड्स। ब्रेक डाउन ऑफ लार्जर कॉम्पाउंड्स इंटू स्मॉलर वंस। नाउ टेल मी, हमने बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स में दो प्रोसेसेस बहुत एक्सटेंसिवली और बहुत डिटेल में पढ़े। एक हमने पढ़ा है कॉन्डेंसेशन, एक हमने पढ़ा है हाइड्रोलिसिस। टेल मी, इन दोनों में से कौन से प्रोसेस एनाबॉलिक प्रोसेस है और कौन से प्रोसेस कैटाबॉलिक प्रोसेस है? हाउ वुड यू कैरेक्टराइज और कैटेगराइज कॉन्डेंसेशन एंड हाउ वुड यू कैटेगराइज हाइड्रोलिसिस? यस, कॉन्डेंसेशन इज रिमूवल ऑफ वाटर। सो हमारे पास वाटर रिमूव होकर वेयर हाइड्रोलिसिस एडिशन ऑफ वाटर, यस दैट इज करेक्ट। नाउ हमारे पास जब कॉन्डेंसेशन होती है तो क्या हम लार्जर प्रोडक्ट फॉर्म कर रहे होते हैं या हम किसी प्रोडक्ट का ब्रेक डाउन कर रहे होते हैं इंटू स्मॉलर पीसेस? या फॉर कॉन्डेंसेशन आर वी ब्रेकिंग डाउन मॉलिक्यूल्स और आर वी मेकिंग न्यू मॉलिक्यूल्स? वी आर मेकिंग न्यू मॉलिक्यूल्स फ्रॉम स्मॉलर कॉम्पाउंड। सो कॉन्डेंसेशन वुड बी कैरेक्टराइज एज एनाबॉलिक और वुड इट बी कॉल्ड अ कैटाबॉलिक रिएक्शन? वेरी गुड। सो वी विल कैटेगराइज कॉन्डेंसेशन एज एनाबॉलिक एंड हाइड्रोलिसिस एज कैटाबॉलिक, ओके।
वेरी गुड. तो हम एग्जाम्पल्स भी लिख लेते हैं हाइड्रोलिसिस के. हम एग्जाम्पल लिख सकते हैं हमारे पास लेट्स से आवर माल्टोस इज अ डाइसैकेराइड एंड वी ब्रेक इट डाउन इनटू अल्फा ग्लूकोज मोनोमर्स. यहाँ पर जो एंजाइम इन्वॉल्व होती है वो क्या होती है, माल्टेज इन्वॉल्व होती है. सब्सिक्वेंटली फॉर कॉन्डेंसेशन वी कैन से दैट फ्रक्टोस एंड अल्फा ग्लूकोज कंबाइन टू फॉर्म सुक्रोज एंड अ वाटर इज रिमूव्ड. सो वी कैन से दैट दिस इज अ कॉन्डेंसेशन रिएक्शन. और यहाँ पर सुक्रेज एंजाइम इन्वॉल्व होती है. सो दिस इज कॉन्डेंसेशन. और यहाँ पर हाइड्रोलिसिस बिकॉज वाटर के एडिशन की वजह से हो रहा है, तो हमारे पास हाइड्रोलिसिस की साइड पर हम वाटर भी ऐड कर देते हैं. तो दिस इज बेसिकली एन एग्जांपल ऑफ अ कैटाबॉलिक एंड एन एनाबॉलिक रिएक्शन. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द हाउ डू वी डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंजाइम्स दैट आर प्रेजेंट इन आवर बॉडी. अच्छा, सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएं आप में से कोई कि हमारे पास जो एंजाइम्स होती हैं वो सेल में बन रही होती हैं, ठीक है, तो वो सेल में कहाँ पर बन रही होती हैं और थ्रू विच प्रोसेस आर वी मेकिंग एंजाइम्स. वी हैव स्टडीड दिस सो आई एम होपिंग दैट यू गाइज विल नो द आंसर. हाउ आर वी जस्ट अंडरस्टूड दैट ओके सेल्स आर प्रोड्यूसिंग एंजाइम्स सो दे आर बायोलॉजिकल कैटलिस्ट एंड दे आर बेसिकली प्रोटीन मॉलिक्यूल्स. वेरी गुड मुस्कान. सो प्रोटीन सिंथेसिस इज द प्रोसेस थ्रू विच वी आर मेकिंग एंजाइम्स. प्रोटीन सिंथेसिस क्या होता है, आवर डीएनए इन आवर न्यूक्लियस इट इज बेसिकली ट्रांसक्राइब इन टू एम आर एन ए. देन दैट एम आर एन ए गोज टू वेयर, इट गोज टू राइबोसोम्स एंड देन अपॉन द राइबोसोम्स ट्रांसलेशन अकर्स एंड दैट एम आर एन ए इज ट्रांसलेटेड इन टू अ पॉलीपेप्टाइड चेन. देन विद इन द रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दैट पॉलीपेप्टाइड चेन्स और न्यूमरस पॉलीपेप्टाइड चेन्स कैन बी फोल्डेड इन टू डिफरेंट लेवल्स ऑफ प्रोटीन फोल्डिंग विच वी स्टडीड प्रीवियसली विच आर प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी एंड क्वार्टरनरी. ये प्रोटीन फोल्डिंग कहाँ पर होती है, ये प्रोटीन फोल्डिंग हमारे पास होती है इन आवर रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम. इसको प्रोटीन फोल्डिंग भी कहते हैं या फिर इसको हम पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन भी कहते हैं. क्यों, क्योंकि हमारे पास अगर ये आर ई आर है, फॉर एग्जाम्पल इफ दिस इज योर आर ई आर, ठीक है, और ये इसके राइबोसोम्स इसकी सर्फेस पर हैं, तो हमारे पास ट्रांसलेशन कहाँ पर होती है, राइबोसोम्स पे होती है, राइट. तो हमारे पास ट्रांसलेशन क्योंकि राइबोसोम्स पर हो रही है, तो हमारे पास एक पॉलीपेप्टाइड चेन, फॉर एग्जाम्पल ये मेरी एक पॉलीपेप्टाइड चेन जो है ये मेरे पास मेरे आर ई आर पे बन गई, आर ई आर के राइबोसोम पे. अब ये पॉलीपेप्टाइड चेन विद इन द आर ई आर वुड बी फोल्डेड, इट वुड अंडरगो फोल्डिंग. तो क्योंकि पहले ट्रांसलेशन से मेरे पास ये प्रोटीन चेन बनी और ट्रांसलेशन के बाद आरईआर के अंदर प्रोटीन फोल्डिंग का प्रोसेस हुआ, तो प्रोटीन फोल्डिंग किसके बाद हो रही है, ट्रांसलेशन के बाद. तो पोस्ट ट्रांसलेशनल, पोस्ट का मतलब ट्रांसलेशनल के बाद, एंड बिकॉज दैट स्ट्रेट पॉलीपेप्टाइड चेन इज बीइंग फोल्डेड इट इज बीइंग मॉडिफाइड इनटू अ प्रॉपर स्ट्रक्चर, उसको हम क्या कहते हैं, मॉडिफिकेशन. तो प्रोटीन फोल्डिंग का जो दूसरा नाम है वो हमारे पास पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशन होती है. तो हमारे पास प्रोटीन, जब प्रोटीन फोल्डिंग हो जाती है तो मुकम्मल तौर पे तैयार हो जाता है. सो दिस इज बेसिकली हाउ एंजाइम्स आर मेड. अच्छा, नाउ ऑल एंजाइम्स आर प्रोड्यूस्ड विद इन अ सेल बट नॉट ऑल वर्क इनसाइड इट, सम आर सिक्रीटेड आउटसाइड ऑफ द सेल. तो हमारे पास सारी एंजाइम्स हमारे सेल के अंदर काम नहीं कर रही होती हैं. कुछ हमारे पास एंजाइम्स ऐसी होती हैं जो सेल के अंदर काम कर रही होती हैं और कुछ जो होती हैं वो हमारे सेल को जरूरत नहीं होती बल्कि सेल के बाहर जरूरत होती है. तो हमारे पास इस बेसिस पे कि वो कहाँ पर काम कर रही है, वेदर दे आर वर्किंग इनसाइड द सेल और वेदर दे आर वर्किंग आउटसाइड द सेल, वी कैरेक्टराइज और वी कैटेगराइज देम. सो ऑल द एंजाइम्स व्हिच आर वर्किंग विद इन द सेल, यानी सेल में प्रोड्यूस होकर वो सेल के अंदर ही काम कर रही हैं, जो भी उनका रिस्पॉन्सिबल या फंक्शनल काम है, तो ऐसी एंजाइम्स को हम कहते हैं इंट्रा सेल्यूलर. इंट्रा मीन्स विद इन द सेल, और आप ऐसे याद कर सकते हो दैट इंट्रा में इन आता है तो ये इनसाइड द सेल है, ठीक है. और एक्स्ट्रा सेल्यूलर आर दोस विच फंक्शंस आउटसाइड द सेल. तो आप एक्स्ट्रा से याद कर लो कि अच्छा एक्स्ट्रा में हमारे पास ई एक्स आता है, तो हमारे पास दे
एग्जिट फ्रॉम द सेल. नाउ लेट्स अंडरस्टैंड द एग्जाम्पल्स ऑफ द इंट्रासेल्यूलर एंड द एक्स्ट्रासेल्यूलर एंजाइम. एक्स्ट्रासेल्यूलर एंजाइम तो आपने पढ़ी भी है अपने ओ लेवल्स में, जो कि आपकी सारी डाइजेस्टिव एंजाइम है. फॉर एग्जाम्पल हमारे जो माउथ है उसमें क्या है, सलाइवा है. अब सलाइवा एक बहुत ईजी एग्जाम्पल है टू अंडरस्टैंड, दैट्स व्हाई आई एम गिविंग दैट एग्जाम्पल. सलाइवा में हमें पता है दैट सलाइवा हैज एन एंजाइम कॉल्ड द सलाइवरी अमाइलेज, राइट. तो हमारे पास अगर मैं हम हमने वी हैव सीन आवर सलाइवा, राइट. तो सलाइवा क्या है, सलाइवा हमारे पास एक फ्लूइड है, ठीक है. तो क्या सलाइवा हमारे पास कोई सेल है, सलाइवा कोई सेल तो है नहीं, सलाइवा एक सिक्रीटरी फ्लूइड है जो हमारी बॉडी से निकल रहा है, करेक्ट. उस सलाइवा के अंदर, उस फ्लूइड के अंदर अमाइलेज एंजाइम प्रेजेंट है, करेक्ट. तो हमारे पास ये अमाइलेज एंजाइम अगर सलाइवा में प्रेजेंट है, और सलाइवा को हम कह रहे हैं कि एक सेल नहीं है, ये एक फ्लूइड मीडियम है, राइट. तो हमारे पास सलाइवा में अगर अमाइलेज प्रेजेंट है तो ये क्या इंट्रा सेल्यूलर होगी या एक्स्ट्रा सेल्यूलर होगी? इट वुड बी एक्स्ट्रा सेल्यूलर. व्हाई? बिकॉज इट इज प्रेजेंट इन सलाइवा व्हिच इज अ फ्लूइड, एंड ऑब्वियसली किसी सेल में ये बनी होगी और फिर वो सलाइवरी फ्लूइड में आई होगी. सलाइवरी जो सिमिलरली हमारा जो स्टमक होता है, स्टमक में हमारे पास एंजाइम होती है, करेक्ट. तो हमारे पास जो स्टमक में एंजाइम होती है वो हमारे पास जो स्टमक की वॉल्स हैं वो सेल से बनी हुई होती हैं. वो स्टमक की वॉल्स रिलीज करती हैं एक गैस्ट्रिक जूस. उस गैस्ट्रिक जूस में दो चीजें होती हैं, एचसीएल और एंजाइम्स. अब अगेन हमारे पास गैस्ट्रिक जूस जो है वो भी एक फ्लूइड लाइक मीडियम है, करेक्ट. तो हमारे पास वो कोई सेल तो है नहीं गैस्ट्रिक जूस, हमारे पास एक फ्लूइड लाइक मीडियम है जो कि हमारे स्टमक की कैविटी में रिलीज हो रहा है. एंड दीज एंजाइम्स ऑफ द गैस्ट्रिक जूस दे एक्ट अपॉन द फूड पार्टिकल्स व्हिच एंटर आवर स्टमक कैविटी. तो अगेन ये हमारे पास जितनी भी हमारे स्टमक की एंजाइम्स है वो एक्स्ट्रा सेलुलर है. फिर मैंने टॉक अबाउट आवर स्मॉल इंटेस्टीन. हमारे पास जो मेन डाइजेशन होती है वो हमारे पास स्मॉल इंटेस्टीन में होती है. अब स्मॉल इंटेस्टीन की जो एंजाइम्स है वो कहाँ से आती है, वो आपके पैंक्रियास से आती है, इन द फॉर्म ऑफ वॉट, इन द फॉर्म ऑफ पैंक्रियाटिक जूस. अगेन दिस पैंक्रियाटिक जूस इज वॉट, इट इज अ फ्लूइड, इट्स नॉट अ सेल और इट इज नॉट अ टिश्यू, इट्स अ फ्लूइड, करेक्ट. इट्स अ सिक्रीशन. तो हमारे पास ऑल दीज एंजाइम्स, बी द एंजाइम्स ऑफ द पैंक्रियाटिक जूस, बी द एंजाइम्स ऑफ द गैस्ट्रिक जूस और द सलाइवा, ये सब एक फ्लूइड मीडियम में एग्जिस्ट कर रही है, सेल के अंदर एग्जिस्ट नहीं कर रही. सो ऑल दीज आर एन एग्जाम्पल आर दीज आर एग्जाम्पल्स ऑफ वॉट, दे आर एग्जाम्पल्स ऑफ योर एक्स्ट्रा सेल्यूलर एंजाइम्स, ठीक है. So all the enzymes which act within the cell, inside of the cell, they are intracellular, and the enzymes which act outside of the cell, they are extracellular. Achha, let's talk about ye aapko example bahut aasani se aapko samajh aa jayegi, lysosomic enzymes. When we studied the structure of a lysosome, we said that lysosome is what? Lysosome has hydrolytic enzymes. हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स हमारे पास वो एंजाइम्स होती हैं जो कि ब्रेक डाउन करवा सकती हैं. तो कोई भी फॉरेन पार्टिकल या कोई भी वर्न आउट ऑर्गेनिल हमारे पास जो सेल में होता है उसको ये खा जाती हैं, उसकी डाइजेशन कर लेती हैं, ठीक है, उसको ब्रेक डाउन कर लेती हैं. लाइसोसोम किधर है? लाइसोसोम हमारे सेल के साइटोप्लाज्म के अंदर है. तो हमारी जब भी प्रोटीन फोल्डिंग होके लाइसोसाइम लाइसोसोम की एंजाइम्स बनी तो वो आर ई आर से गॉल्जी में गई. गॉल्जी में क्या होता है, गॉल्जी में हमारे पास फर्दर प्रोटीन मॉडिफिकेशन होती है. गॉल्जी में गए, गॉल्जी ने वेसिकल्स में पैक किया. लाइसोसोम क्या है, लाइसोसोम गॉल्जी की एक स्पेशलाइज्ड वेसिकल है जिसमें कौन सी एंजाइम्स होती हैं, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स होती हैं. और ये एंजाइम जब लाइसोसोम वेसल के अंदर आ जाती हैं तो वो लाइसोसोम वेसल किधर होता है, इट इज प्रेजेंट इनसाइड द सेल. तो हमारे पास ऑल द एंजाइम्स व्हिच आर इनक्लोज्ड इन अ लाइसोसोम दे आर व्हाट, दे आर हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स. सो आर यू गाइस एबल टू अंडरस्टैंड दिस, एनी क्वेश्चंस सो फार? अच्छा, I want you guys to answer this question for me. हमारे पास extracellular enzymes हैं. I want you to trace the pathway of the enzyme formation. किस तरह से हमारी enzyme बनी, यानी protein synthesis का pathway के किस organelle से ये start हुआ, and how is it able to exit? यानी कौन से organelle से होते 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 फिर ये enzyme exit out करती है cell से. If you guys can tell me, आप type करना चाहो type करो, या अगर आप बोलना चाहो तो आप बोल भी सकते हो. What organelles would it pass
बिफोर इट एग्जिट्स द सेल. तुफान, वुड यू लाइक टू आंसर? इट इज दिस क्वेश्चन इज एक्चुअली रिलेटेड टू योर सेल स्ट्रक्चर का टॉपिक. यू कैन मेक एनी गेस एज वेल, इट्स टोटली फाइन. अच्छा, लेट मी ट्रेस इट फॉर यू. सबसे पहले ये प्रोसेस कहाँ पे स्टार्ट होता है? ये न्यूक्लियस से स्टार्ट होता है, राइट? न्यूक्लियस में क्या होती है? ट्रांसक्रिप्शन. न्यूक्लियस से ये जाता है राइबोसोम्स में, यहाँ पर हमारे पास होती है ट्रांसलेशन. देन इट एंटर्स द आरईआर, यहाँ पर हमारे पास प्रोटीन फोल्डिंग होती है. हमारे पास प्रोटीन फोल्डिंग के बाद हमारा प्रोटीन मॉलिक्यूल रेडी होता है एंड इट गोज टू गॉल्जी. नाउ गॉल्जी पैक्स दिस प्रोटीन इनटू, इफ देयर हैज टू बी एनी मॉडिफिकेशन, फर्दर मॉडिफिकेशन डन, देन गॉल्जी वुड डू दैट प्रोटीन मॉडिफिकेशन. एंड वंस द इंटायर प्रोसेस इज कंप्लीट, गॉल्जी वुड पैकेज दैट प्रोटीन व्हिच इज योर एंजाइम इनटू वेसिकल. ठीक है. अच्छा, अगर इंट्रा सेल्यूलर होगी तो जिस भी ऑर्गेनेल को उस वेसिकल की जरूरत है, फॉर एग्जाम्पल वो लाइसोसोम बना देगा. या हमारे पास एक और ऑर्गेनेल होता है जो हमारे पास सिलेबस, आप लोगों का जो 11th सिलेबस है उसका पार्ट नहीं है, बट एक ऑर्गेनेल होता है पेरोक्सीसोम. पेरोक्सीसोम में आपके पास एंजाइम्स होती हैं, दो दो एंजाइम्स होती हैं बहुत इंपॉर्टेंट. वो फिर आपके पास चला जाता है पेरोक्सीसोम के पास या लाइसोसोम के पास, और वो फिर वहां पर एग्जिस्ट करता है. बट अगर हमारे पास यही एंजाइम को बाहर जाना है, हमारे सेल से बाहर जाना है, तो वो उसको पैकेज कर देगा वेसिकल को. वो वेसिकल फिर जाएगी सेल सरफेस मेम्ब्रेन पे, और फिर सेल सरफेस मेम्ब्रेन से वो पिंच ऑफ होगी वाया प्रोसेस कॉल्ड एक्सोसाइटोसिस. अगेन, एक्सोसाइटोसिस आप एग्जिट से याद करोगे कि एक्सोसाइटोसिस इज व्हेन समथिंग एग्जिस्ट्स और लीव्स द सेल. तो ये आपके पास पूरा स्ट्रक्चर होता है कि किस तरह से एक्स्ट्रा सेलुलर एंजाइम आपके फॉर्म होते हैं विद इन द सेल एंड हाउ दे एग्जिट द सेल. ठीक है. यानी न्यूक्लियस से वो जाते हैं राइबोसोम, राइबोसोम से जाते हैं आरईआर, आरईआर से गॉल्जी, और फिर गॉल्जी से सेल मेम्ब्रेन एंड देन आउट ऑफ द सेल. ठीक है.